2 से 5 साल या फिर पकड़ लो 2 से 4 साल के बच्चे हैं जिनमें खांसी ज़्यादा आ रही है, कफ वाली खांसी है, यानी खांसने के बाद कफ निकल रहा है गाढ़ा गाढ़ा पीला कलर का या सफ़ेद कलर का, यानी उनमें छाती में जो है, सीने में जो है कफ जमा हुआ है। उसके लिए क्या कर सकते हैं, क्या घरेलू उपाय ले सकते हैं, क्या ट्रीटमेंट ले सकते हैं, क्योंकि एक बार खांसी आती है उनके तो कंटिन्यू आती है, लगातार आती है। अब लगातार तो आती है बट कुछ लोग बोलते हैं ना, बच्चे थोड़ी नौटंकी भी करते हैं, एक बार खांसी आती है तो बार बार खांसने लगते हैं, ये कहते हैं कि मम्मी डॉक्टर के पास लेके चलो, डॉक्टर के पास लेके चलो। बट कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं जिनको दवाइयों से वो बहुत दूर भागते हैं, उनको दवाइयाँ बिल्कुल राज नहीं आती, वो दवाइयों से दूर भागते हैं। और कुछ बच्चे रहते हैं कि उनको दवाइयाँ खानी रहती, पीनी रहती, इवन जो टैबलेट्स होती वो उनको चबा कर खा जाते हैं। ऐसे भी कुछ बच्चे देखे गए। मैं स्लम एरियाज में प्रैक्टिस करता हूँ, यहाँ के लोग तो एक बवंडर लोग हैं। बच्चे भी इवन 2 या 4 साल के होने तो वो टैबलेट वगैरह क्रश करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, उनकी जो मशीन होती है वो खुद क्रश कर देती है। तो दोस्तों हम आज जानेंगे, अगर बच्चों के छाती में कफ जमा है, खांसी आ रही कंटिन्यू, तो क्या ट्रीटमेंट दिया जाए, क्या ले सकते हैं, क्या घरेलू उपाय लिया जाए, तो इसी के बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों मैं हूं डॉक्टर संजीव सिंह, आप देख रहे हैं हेल्थ केयर एंड होम रेमेडीज, मेरा चैनल जहां आपको मिलेंगी हेल्थ केयर एंड होम रेमेडीज की पूरी जानकारी। तो दोस्तों अगर बच्चे के छाती में कफ जम गया है तो आप घरेलू उपाय क्या ले सकते हैं, पहले उसी पे बात करते हैं। हमेशा आप रोज मेडिसिन करते रहते हैं, आज देखते हैं घरेलू उपाय में क्या कर सकते हैं हम, हमारे पास घर में क्या ट्रीटमेंट अवेलेबल है। अगर डॉक्टर्स वगैरह नहीं है, टाइम पे नहीं मिल रहे हैं, हॉस्पिटल वगैरह बंद है, कभी स्ट्राइक है, कुछ है, होता है कभी कभी हमें भी स्ट्राइक पे जाना पड़ता है जब पेशेंट हद से बाहर हो जाते हैं और सुनते नहीं हैं और कुछ मचान वगैरह कर देते हैं, तो स्ट्राइक वगैरह लेनी पड़ती है। ऐसे केसेस में क्या कर सकते हैं दोस्तों, अगर डॉक्टर्स नहीं है, क्लिनिक वगैरह क्लोज है, हॉस्पिटल्स नहीं है, तो आप क्या ट्रीटमेंट ले सकते हो घर पे, आपके पास क्या इलाज है। आप भी तो पढ़े लिखे हो कुछ ना कुछ, तो आप भी ट्रीटमेंट कर सकते हो अगर डॉक्टर्स नहीं है तो फर्स्ट ऑफ ऑल नैब, इस पैंडेमिक, इस सिचुएशन में ऐसा है, कोविड सिचुएशन में देखा गया था बच्चे, खास करके बच्चों में, बड़ों में, बूढ़ों में, जिनमें ब्रीदिंग डिफिकल्टीज थी, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, बच्चों को होने दो या बड़ों को होने दो, बूढ़ों को होने दो, सब ने नेबुलाइजर मशीन ले लिया था और उसी से उनको जो ब्रीदिंग वगैरह या फिर कफ जमा हुआ होता था वो नब से भाप देके, बच्चों होने दे, बूढ़े होने दे, उनको भाप देके जो कंजेशन था, एक तरह का थक्के सा जमा था कफ, या फिर नोज ब्लॉकेज थी, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, सांस नहीं आ रही थी, खुल के सांस नहीं लिए जब ले रहे थे, देन कुछ ऐसा लग रहा था, कुछ सफोकेशन जैसा, कुछ ऐसा कुछ दिक्कत, सब दोस्तों नेबुलाइजर का यूज़ करते थे घर में पर्सनली और उनको काफ़ी हद तक रिलीफ भी मिला है इससे। तो फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रीटमेंट, टेक अवे ट्रीटमेंट आप बोल सकते हो कि अगर घर डॉक्टर्स नहीं है तो अवेलेबल नहीं है, तो आप घर पे ही नैब मशीन का यूज़ करके जो बच्चों के छाती में कफ वगैरह जमा है, खांसी आ रही कंटिन्यू, ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, सांस लेने में दिक्कत है, नोज ब्लॉकेज है, कंटिन्यू मुंह खोल के सांस ले रहे हैं, उन सब केसेस में आप नेबुलाइजर मशीन का यूज़ कर सकते हो। अगर केमिस्ट शॉप बंद है तो आप नेबुलाइजर मशीन में सादा पानी, डिस्टिल वाटर ऐड करके उससे ही भाप लीजिए दोस्तों, उसमें थोड़ा सा विक्स वगैरह ऐड करके आप दे सकते हो। आप कैसे देना है, कैसे इसका यूज़ करता है, मैं प्रॉपर नेक्स्ट वीडियो में इसका डिटेल में ट्रीटमेंट बनाने वाला हूँ, इससे कैसे दे सकते हैं। एल्स कुछ डिओलिन करके कंटेंट होता है, कुछ बुडोकॉट करके कंटेंट होता है, वो दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में होता है, एम्पुल फॉर्म में होता है, वो दवाइयाँ ऐड करके जो छाती में कफ वगैरह जमा है उसको कम कर सकते हो। डिबोलिन है, एस्पिरिन है, काफ़ी लोगों को पता होगा एस्पिरिन का प्रॉपर यूज़ क्या है, आप नेट पे भी सर्च कर सकते हो। जो छाती में कफ वगैरह जमा होता है या सांस लेने में दिक्कत होती है, उन सब केसेस में हम एस्पिरिन का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। देन कुछ डिओलिन होता है, कुछ स्टेरॉइड्स होता है, ताकि वो देख के फटाफट जो छाती में कफ वगैरह जमा हो उसको खाली कर सकते हैं। 1-2 बार बच्चों को वॉमिटिंग होती है, उल्टियाँ होती है, उसमें आप देखोगे तो थक्के थक्के लाशा की तरह जो स्पीट होता है, जो कफ निकलता है दोस्तों, या फिर स्टूल के मोशन के रास्ते, संडास के रास्ते, सारा कफ जो जमा होता है छाती में वो ढीला होकर निकल जाता है। इस तरह नेबुलाइजर का प्रॉपर यूज़ किया जाता है, यानी भाप देने की मशीन, उसे हम कहते हैं नेबुलाइजर। तो ये हो गई दोस्तों होम रेमेडी। अब बढ़ते हैं ट्रीटमेंट की ओर। मेडिसिनल ट्रीटमेंट क्या है, मेडिसिनल ट्रीटमेंट अब डॉक्टर अवेलेबल है, अब है अवेलेबल, तो क्या ट्रीटमेंट ले सकते हो आप भी, इनकेस वेल एजुकेटेड हो, वेल पढ़े लिखे हो,
तो आप भी देख सकते हो दोस्तों, अगर छाती में कफ जमा है तो अमोक्सिसिलिन प्लस पोटेशियम क्लेवुलानेट आप दे सकते हो। इससे छाती में जो भी कफ जमा है वो रिलीफ होगा और एक तरह का थक्के जैसा जो स्टिफ है और ढीला होके पानी की तरह, लिक्विड की तरह निकलता रहेगा। तो अमोक्सिसिलिन प्लस क्लेवम दैट इज 228.5 में अवेलेबल है। 2 या 4 साल के बच्चे हैं जिनका वजन लगभग 10 से 12 साल के बीच में है, उन्हें आप बेझिझक ये दवाई दे सकते हो, अमोक्सिसिलिन प्लस क्लेवम दैट इज 228। मार्केट में अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं, अलग अलग ब्रांड है, अलग अलग कंपनीज है, कोई भी ब्रांड आप यूज कर सकते हो। इस तरह से कोई भी ब्रांड का आप अमोक्सिसिलिन प्लस क्लेवम 228 ले सकते हो, बिल्कुल सेफ है, लीजिए एंड हो जाएगा आराम, डेफिनेटली हो जाएगा। अगर देन टू रिलीफ नहीं मिलता है आपको तो आप अपने फैमिली फिजिशियन से कंसल्ट कराएं, उनको बताएं क्या दिक्कत है और प्रॉपर डायग्नोस करेंगे बच्चे को, उसके बाद ही ट्रीटमेंट देंगे। और उसके साथ अगर कोई सपोर्टिव मेडिसिन होगी वो भी इंक्लूड करके वो प्रॉपर एंटीबायोटिक्स का कोर्स करा के, प्रॉपर 5 डेज का कोर्स करा के डेफिनेटली उससे आपको रिलीफ हो जाएगा दोस्तों इस वीडियो से अगर कुछ भी डाउट है, आपको कुछ भी नहीं समझ में आई हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा क्या डाउट है, क्या दिक्कत है। ज़रूर उसके ऊपर टॉपिक बनेगी, वीडियोस आएंगे एंड रिप्लाई मिलेगा आपको। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।